आज हम बनाएंगे 3 कप चाय बढ़िया सी। 3 कप पानी लिया हमने बर्तन में, उसको गैस पे रखा, थोड़ा सा उबलने दो। उसके पश्चात आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच चाय का मसाला और फिर हमने उसमें डाले 3 चम्मच चाय पत्ती। जैसे ही थोड़ा सा उबलने लगे उसमें डालो 1 कप दूध। इंतज़ार कीजिए जब ये उबलने लगे। उसके बाद डालो थोड़ी सी अदरक स्वाद अनुसार और फिर आपकी गर्मा गर्म चाय तैयार है। थोड़ी सी चीनी अपने स्वाद अनुसार और गुड़, जो भी आपको अच्छा लगे। चाय तैयार है, कप में डालिए, समोसे के साथ खाइए, पकोड़े के साथ खाइए। And like जैसे and subscribe.